नमस्कार दोस्तों, ये है हुंडई की वर्ना ब्लू डिक। वो इस गाड़ी के अंदर बहुत ज्यादा हवा जा रही है, तो मैं कई मिस्त्री हो गए। खैर ये गाड़ी हमारे पास, अब हम चेक करते हैं क्या दिक्कत है। पहले उसकी प्रॉब्लम दिखाता हूँ, क्या प्रॉब्लम है गाड़ी के अंदर। स्टार्ट वहां बात कर दी मैंने गाड़ी स्टार्ट। गाड़ी स्टार्ट हमने देखा और भी गाड़ी के अंदर काफी काम हो चुका है। वो भी टाइमिंग चैन ब्रोकर सब बदल दिए मिस्त्री ने। अब हम चेक करेंगे टाइमिंग चैन क्या दिक्कत है गाड़ी के अंदर। पहले तो गाड़ी में खोलनी पड़ेगी टाइमिंग वगैरह का। गाड़ी की फिटिंग खोलनी शुरू कर दिया हमने इसकी। हम निकाल के इसका टाइट करो सबसे पहले, देखिए क्या दिक्कत है अंदर। इंडक्टर पहले तो इंडक्टर खोल दिया हमने, इंडक्टर निकाल दे इसके बाहर। इंडक्टर आ गए, पहले टैबलेट का उतार दे। चलो टैबलेट का हमने इसके निकाल लिया है। ओ जी देखते इसमें इंजन आ रहा था। चल मारे चल। इसके अंदर इंजन नहीं आ रहा है। बस भाई बस, इसकी इंजन की लाइन है बंद कहीं से, वो चेक करेंगे खोल के भी। अब निकाल लें हम इसका हेड बाहर, और जी हेड निकाल के देखते हैं कौन सी इसकी लाइन बंद है, और फिर दिखाते हैं आगे काम इसका। पहले निकालते हैं इसका हेड बाहर। हेड की फिटिंग खोल दी हमने सारी इसकी, इधर से टाइमिंग चैन वगैरह सब, और जी भी निकालते सब बाहर। इसका हेड निकाल लिया हमने इसका बाहर, और जिसकी लाइन चेक करेंगे ये वाली ऑयल की। यहाँ पे इसकी ऑयल की लाइन, यहाँ पे एक लाइन यहाँ से, इस लाइन को करेंगे हम चेक। और जो हेड है इधर, ये हेड है यहाँ पे। अब इसकी लाइन वगैरह सारी चेक करके कौन सी लाइन दिक्कत है इसकी। चलो भाई लगाई इसमें तार, देखेंगे तार में कहाँ तक जा रहा। इस वाली लाइन को करेंगे हम साफ। इसकी ऑयल की सप्लाई यहाँ से बंद है इसकी। अब कर रहे हैं हम इसकी हेड की लाइन चेक। ये उसकी मेन लाइन है, यहाँ से ये है मेन, और जी मैन में लगाया होना ऑयल का पाइप। चला भाई। हाँ जब जाऊंगा हेड की लाइन तो सही है, तो अनस को करता फोन वो लेकर रखना। बस भाई तो कहाँ दबा रखा ना। चल। ये हेड की लाइन तो क्या है भाई। बस भाई हेड की लाइन ना हम चेक कर लिए सही है। अब पहुँचते इसके ब्लॉक पे। पहले भी हमने सब कुछ चेक करने के बाद इसका फॉल्ट पकड़ लिया गाड़ी के अंदर क्या दिक्कत है। और जी ऐसी मेन लाइन यहाँ पे, और ये हो रही है बंद। देखो यहाँ से ये तार पूरी नहीं जा रही है अंदर। अब इसकी हम ये वाली प्लेट उतार के फिर इसकी लाइन देखे कहाँ से बंद हो रही है। पहले उतार दी प्लेट, उतार से ये लाइन होगी क्लीन इसकी बढ़िया। अब हमने तो भर दिया अपने तेल इसमें, हमारे ना फूक। ये लाइन निकाल दी हमने इसकी बढ़िया करके सफाई। ये खोल लिया हमने इसकी लाइन, ये ले आए हम पंप पे हवा पर सामानने के लिए। ये दिखाया यहाँ देखा। इसकी जो लाइन वगैरह ब्लॉक है थी चौंक हो रही थी लाइन, वो हमने साफ कर दिया है। दिखावे लेगा ये लाइन वगैरह सारी इसकी सही कर दी बिल्कुल ओके। हेड की भी लाइन ओके है। वो जी करेगा इसकी फिटिंग। अब करेगा इसकी फिटिंग, टाइमिंग प्लेट बांध देंगे इसकी वाली, ये रखी है टाइमिंग प्लेट। ये करेंगे फिटिंग इसकी। वो जी वहाँ पे रखा हमारा हेड, वो हेड बांध देंगे।
अब करते इसकी फिटिंग, फिर दिखाते आगे काम इसका। आगे का प्रोसेस चलता रहेगा। ये टाइमिंग वगैरह लगाते हैं भैया, हेड के बोल्ट ऐड करके। फाइनली गाड़ी की हमने कंप्लीट फिटिंग कर दी है और जी इंडक्टर की निकाल दिए एयर। अब करते इसे गाड़ी को स्टार्ट। अभी इसकी थोड़ी बहुत ही फिटिंग खुली हुई है, वो करेंगे बाद में क्योंकि अंधेरा काफ़ी होगा, देख सकते हैं रात हो रही है। चल भाई मारना सलब, चल गाड़ी करते हैं स्टार्ट। ये गाड़ी कर दी हमने स्टार्ट। ओ जी भी इसे रवा छोड़ दे थोड़ी देर और फिर इसकी करेंगे बाकी फिटिंग। फाइनली हमने गाड़ी फाइनल कर दी है कंप्लीट। गाड़ी के अंदर छोटी सी प्रॉब्लम थी, सिर्फ ऑयल की लाइन बंद थी इसकी। और जीप गाड़ी की कंप्लीट फिटिंग कर दी है। अब गाड़ी स्टार्ट करते हैं। मार चलो एक गाड़ी पास में इंजन का साउंड सुना, इंजन का साउंड देखो कैसे बढ़िया पैसे नोट गया। अब मेरा अब इसी गाड़ी की वॉशिंग वॉशिंग कराते हैं हम। गाड़ी करते हैं बिल्कुल फाइनल और लेते हैं ट्राई फाइनल। बस भाई।